दोस्तों, अगर आप एक यूट्यूब है और यूट्यूब पर वीडियोज़ को अपलोड करते रहते हैं तो आप अपनी वीडियो को रिकॉर्ड या शूट करने के बाद में काइनमास्टर ऐप में एडिट करते होंगे। आपका चैनल चाहे किसी भी रिलेटेड कैटेगरी का हो, चाहे आप टैग रिलेटेड कैटेगरी हो, चाहे आप गेमिंग से रिलेटेड वीडियो बनाते हो, चाहे आप मोटिवेशन इफेक्ट वीडियो बनाते हो, अगर आप अपनी वीडियो में ट्रांजेक्शन का यूज़ में लेते हो तो आपकी जो वीडियो की एडिटिंग है वो थोड़ी सी हाई लेवल की हो जाती है और साथ ही जो व्यूवर्स आपकी वीडियो को देखता है तो उस वीडियो में उसको मज़ा आता है और आपकी वीडियो का इंप्रेशन अच्छा हो जाता है। तो इस वीडियो में मैं यही बताने वाला हूँ कि आप अपनी वीडियो में ट्रांजेक्शन इफेक्ट किस तरीके से यूज़ में ले सकते हो, साथ ही साउंड इफेक्ट को किस तरीके से सेट कर सकते हो। तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना। तो चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। तो दोस्तों, हम आ गए हमारी मोबाइल की स्क्रीन पर और मैंने काइनमास्टर को ओपन कर लिया है। काइनमास्टर को ओपन करने के बाद में यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने आ रहा होगा। आपको यहाँ पर प्लस के आइकन पर क्लिक करके आपको जो आपका रेशियो है उसको सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ पर सिंपल 16:9 को सेलेक्ट कर लेता हूँ। करने के बाद में अब यहाँ पर अपनी जो मीडिया फाइल है उसमें से आपको अपनी फ़ोटो या फिर कोई वीडियो अपनी बनाई है तो उसको सेलेक्ट कर लेना है। तो सिंपल मैं यहाँ पर फ़ोटोज़ को सिलेक्ट कर लेता हूँ। 1-2 फ़ोटोज़ को यहाँ पर सेलेक्ट करके आपको बता देता हूँ। आप यहाँ पर अपनी वीडियोज़ को भी यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। तो देख सकते हैं मैंने यहाँ पर कुछ फ़ोटोज़ को ऐड कर लिया है और उसमें मैं ट्रांजेक्शन को इफेक्ट को यूज़ में लेना बताने वाला हूँ और साथ ही साउंड इफेक्ट को किस तरीके से इसमें सेट कर सकते हैं, ये सब कुछ आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, जैसे ही एक थोड़ा आप देख रहे होंगे प्लस के आइकन आपको दिख रहे होंगे, तो यहाँ पर आपके अगर प्लस के आइकन नहीं है, वीडियो है या फिर कोई फ़ोटो है, आप वहाँ पर किसी भी यहाँ पर आप ट्रांजेक्शन का यूज़ में लेना चाहते हैं तो आप सिंपल अपनी फ़ोटो या वीडियो पर क्लिक करेंगे। तो ऐसे क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर कैंची का निशान दिख रहा होगा। कैंची पर क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर 3rd नंबर का जो ऑप्शन आ रहा है स्प्लिट एट प्ले हेड, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। तो सिंपल क्लिक करने के बाद में आप देख सकते हैं यहाँ पर प्लस का आइकन आ चुका है। तो इस तरीके से आप प्लस का आइकन ला सकते हैं। तो आपको प्लस का आइकन आने के बाद में आपको सिंपल प्लस के आइकन पर क्लिक करना है। जैसे प्लस के आइकन पर क्लिक करते हो तो क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो ट्रांजेक्शन इफेक्ट्स यहाँ पर खुल जाते हैं। यहाँ मैंने काफ़ी सारे ट्रांजेक्शन इफेक्ट्स डाउनलोड कर रखे हैं। अगर आपको भी ये डाउनलोड करने हैं तो आप गेट मोड पर से क्लिक करके यहाँ से आप सिंपल गेट मोड पर से क्लिक करके यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो गेट मोड पे आप देखते होंगे कि यहाँ पर अच्छे ट्रांजेक्शन नहीं मिलते हैं। तो पहले मैं आपको बता देता हूँ कि ट्रांजेक्शन आपको कहाँ से डाउनलोड करने हैं। तो आपको सिंपल अपने प्ले स्टोर के ऐप में आ जाना है और आप यहाँ पर देख रहे होंगे बीट सैनिक नाम से लिखकर सर्च करना है। इस ऐप को आपको डाउनलोड कर लेना है। इसमें काफ़ी सारे आपको ट्रांजेक्शन मिल जाएंगे, वहाँ से आप काइनमास्टर में सिंपल ऐड कर सकते हैं। ऐड करने के बाद में अब यहाँ पर काफ़ी सारे ट्रांजेक्शन यहाँ पर ऐड हो जाते हैं। अब आपको बता देता हूँ, यहाँ पर जैसे मैं प्लस के आइकन पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर ट्रांजेक्शन इफेक्ट आ जाते हैं। उस अब मैं देख सकता हूँ यहाँ पर काफ़ी सारे ट्रांजेक्शन आ चुके हैं। तो मैं यहाँ पर सिंपल एक ट्रांजेक्शन का यूज़ में ले लेता हूँ। तो मैं यहाँ पर देख सकते हैं मैंने इस ट्रांजेक्शन का यूज़ भी लिया है। आप देख सकते हैं अगर आपका कोई वीडियो आप प्ले करते हैं या फिर वीडियो आप रिकॉर्ड करते हैं तो मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप वीडियो बनाते हैं तो आपको अगर ट्रांजेक्शन इफेक्ट जहाँ भी यूज़ में लेना है तो आपको वहाँ पर 2 सेकंड के लिए रुकना होगा, क्योंकि इसमें आगे पीछे की आवाज़ मैच हो जाती है। इसलिए वीडियो रिकॉर्ड करते हो तो वीडियो को थोड़ी देर के लिए आपको 2 सेकंड के लिए नहीं बोलना है, तब आपका ट्रांजेक्शन सही तरीके से सेट हो पाएगा। तो मैं इस फोटो में इस ट्रांजेक्शन को सेलेक्ट कर रहा हूँ तो आपको मैं वीडियो प्ले करके दिखा देता हूँ। तो देख सकते हैं आप वीडियो प्ले करने के बाद में ट्रांजेक्शन इफेक्ट यहाँ पर आ चुका है। अब यहाँ पर मैं साउंड इफेक्ट को यहाँ पर लेने वाला हूँ। तो यहाँ पर जहाँ पर ट्रांजेक्शन इफेक्ट को आपने यूज़ में लिया है वहाँ पर इसको लेने के बाद में सिंपल यहाँ पर ऑडियो पे क्लिक करना है। ऑडियो पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे की साइड फोल्डर आ रहा है। फोल्डर आने के बाद में जहाँ भी आपने अपना जो म्यूजिक है उसको डाउनलोड किया हो, साउंड इफेक्ट को डाउनलोड किया है, तो आप सिंपल उसको ले लेंगे। अगर आपको ये साउंड इफेक्ट चाहिए तो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएंगी, वहाँ से आप इसको सिंपल डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसमें साउंड इफेक्ट को यहाँ पर ले लेता हूँ। सिंपल यहाँ पर प्लस के आइकन पर क्लिक करूँगा तो ये देख सकते हैं नीचे की साइड आ चुका है। यहाँ पर काफ़ी सारे साउंड इफेक्ट्स आपको मैं एक बार प्ले करके दिखा देता हूँ, उसके बाद मैं यहाँ पर यूज़ में लेने वाला हूँ। तो देख सकते हैं यहाँ पर काफ़ी सारे साउंड इफेक्ट्स हैं, तो मैं यहाँ पर एक को यूज़ में ले लेता हूँ। तो सिंपल लास्ट वाले को यहाँ पर मैं यूज़ में लेने वाला हूँ। तो यहाँ पर मैं सिंपल लास्ट वाले को यूज़ में लेने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं इसको आगे वाले को ट्रिम कर दूँगा। यहाँ से ट्रिम टू लेफ़्ट वाले को यहाँ पर ट्रिम कर दूँगा। ट्रिम लेफ़्ट वाले को ट्रिम करने के बाद में थोड़ा सा इसको आगे की साइड लेके आऊँगा और लास्ट वाले को यहाँ पर चूज़ कर लूँगा। तो देख सकते हैं आप लास्ट वाला ये वाला है, यहाँ पर मैं इसको लेने वाला हूँ। तो इसको लेने के बाद में इसके जो लेफ़्ट वाला पार्ट है उसको अपन कट कर देंगे। तो ट्रिम यहाँ से कर सकते हैं, तो सिंपल इसको ट्रिम कर देंगे। और लेफ़्ट वाला पार्ट ट्रिम करने के बाद में आपको राइट वाला पार्ट ट्रिम कर देना है और सिंपल उस साउंड को छोड़ देना है जो आपका साउंड है।
यहाँ पर मैं राइट वाला पार्ट भी ट्रिम कर देता हूँ। तो यहाँ पर सिंपल ट्रिम एंड स्प्लिट पर क्लिक करके राइट वाले को भी हटा देता हूँ। अब जो इफेक्ट अपन ने यूज़ में लिया है इसको अपन को थोड़ा सा ड्रैग करके अपना जो ट्रांजेक्शन है वहाँ पर लेके आना है। आप देख सकते हैं मैं इसको यहाँ पर लेके आया हूँ और यहाँ पर सिंपल इसको थोड़ा सा साउंड को बड़ा करेंगे और ट्रांजेक्शन के साथ में इसको थोड़ा सा मैच करेंगे। तो आप देख सकते हैं ट्रांजेक्शन के साथ में ये मैच हो चुका है। अब मैं आपको वीडियो प्ले करके दिखा देता हूँ कि ट्रांजेक्शन सेट हुआ है या नहीं हुआ है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ट्रांजेक्शन सेट हो चुका है। आप देख सकते हैं मैंने ट्रांजेक्शन इफेक्ट के साथ में साउंड इफेक्ट को भी यहाँ पर सेट कर दिया है। तो इस तरीके से आप अपनी वीडियो में ट्रांजेक्शन इफेक्ट को सेट कर सकते हैं और काफ़ी अच्छी तरीके से अपनी वीडियो में एडिटिंग कर सकते हैं। तो वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू।